हे गाइस, राधे राधे। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज पांचवा पूजा हुआ है और सवेरे ही पूजा कर लिए हैं। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं भगवान जी को। देखिए माता रानी का लोग लगा दिए हैं केला का, तो और नारियल भी है, बतासा भी है, सारा चीज़ डाल दिए हैं क्योंकि आज पांचवा पूजा में माता रानी के भोग केला का लगता है, तो इसीलिए लगा दिए। और पूजा भी सवेरे कर ले क्योंकि दिया में तेल ख़त्म हो रहा था। जल्दी नहा के पोछा झाड़ू करके और नहा के पूजा किए हैं। और ये देखिए बादाम कच्चा आया है, आंटी दी है, इसको सोचे भूंजेंगे। और खाना भी रोटी सब्जी बनाए तो नाश्ता कर लिए हैं। और सब्जी देखिए आलू और चना का दाल का बनाया है। और इधर चावल चढ़ा हुआ है क्योंकि बड़ा वाला बाबू आया है, उसके लिए चावल बना रहे हैं। और हम और छोटा वाला बाबू नाश्ता रोटी और सब्जी से किए हैं। देखिए सो भी गया है। सारा सामान एक एक सामान ये सरियाया है बच्चा, और बोला मम्मी भैया आएगा उसको बोल देना सारा सामान अच्छा से रख दे, बेड पर से सामान हटाओ। और ये माता रानी का सुबह में 5 बजे उठ के देखिए बनाया है, तो थोड़ा सा डार्क मतलब माता रानी का कलर दे दिया, अच्छा नहीं लग रहा है। मैम बोली अच्छा नहीं बना, मैम बोली कलर इस स्केल से किया था तो बहुत अच्छे लग रहे थे माता रानी का चेहरा, कलर से थोड़ा अलग ढंग का हो गया है। और देखिए आया है तो कैसे सामान इधर टाई फेंक दिया है, बैग फेंक किटू इधर कपड़ा टांग दिया। चलिए मौसम दिखाते हैं। और देखिए गंजी भी नहीं पहना, कपड़ा देखिए नहाने के बाद धोए हैं क्योंकि आज से जल्दी नहा लिए, दिया में तेल जो ख़त्म हो रहा था इसीलिए। और एक फूल रेड वाला आज खिला था और कल तो 3 फूल खिलेगा। और ये तो परसों खिलेगा, इतना बड़ा ये फूल होता है, बहुत बड़ा, तो ये तो परसों खिलेगा। और मौसम देख सकते हैं, बारिश अब पूरा लगा दिया है और बारिश तो आएगा ही। सोचे बाज़ार जाएंगे, अब बाज़ार भी नहीं जा पाएंगे क्योंकि सब्ज़ी कुछ भी नहीं है। सब्ज़ी भी लेना है और पूजा का कुछ सामान भी लेना है। दिया ख़त्म हो गया, दिया घी ये सब लेना था और मौसम भी ख़राब कर दिया। सोचे जाएंगे थोड़ा सा सवेरे ही, तो शाम में फिर दिया जलाने मंदिर भी जाना है। और इसीलिए आज हस्बैंड भी आएंगे मेरे, तो खाना पीना तो बनेगा। सब्ज़ी नहीं बनाएंगे तो कहेगा सब्ज़ी नहीं लाती हो, ये नहीं करती हो, तो इसीलिए सब्ज़ी लाना ज़रूरी है। क्या है कि 4-5 दिन से सब्ज़ी नहीं लाए हैं किसी तरह। चना दाल का सब्ज़ी तो कद्दू 2 लाए थे छोटा छोटा, वही डाल के बनाए हैं। आज तो सब्ज़ी लाना ही, नहीं तो सुन जाएंगे कुछ उनसे, तो इसीलिए आज जाना है। और सारा कपड़ा इधर रख देंगे अलगनी पे, उसके बाद जाएंगे। तो गाइस चलते हैं, चावल देखते हैं हो गया कि। सोचे थे कि मार्केट जाएंगे, हम बोल रहे थे बारिश आएगा, हम सोचे थोड़ा बहुत फिर देखिए कितना गरज के साथ, इतना भयानक गरज रहा है आज। बहुत ज़्यादा डर लग रहा है धरती हिल रहा है, अजीब तरह मतलब गरज रहा है। और बारिश देखिए कितना ज़्यादा हो रहा है। और दुर्गा पूजा तो अब की बार लग रहा है एकदम किचकिच में ये होगा, पूरा किचकिच हो गया है। आज तो हद से ज़्यादा हो जाएगा। मंदिर के पास तो उधर नीचा थोड़ा पड़ता है पानी, और मतलब ये हो जा रहा है बहुत ज़्यादा। यहाँ बारिश होता है, डेली बारिश होना है, डेली, एक दिन भी एब्सेंट नहीं होता। आज तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है और होगा। और सुबह में अच्छा मौसम किया हुआ था, सोचे बारिश तो नहीं आना चाहिए। और मार्केट भी मुझे जाना था, कैसे जाएंगे, बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है तो। और इधर ये दुर्गा माता का कलर कर रहा है। अच्छा पास भी आ रहा है, बोल रहे हैं इसको अंदर चलो ना। तो गाइस चलते हैं, बाबू को आज तो नहीं जाना है कोचिंग, और खाना इसको देते हैं निकाल के। जा रहे हैं मार्केट, बारिश भी हो रहा है मगर फिर भी जाना पड़ेगा। और सामान भी कुछ भी नहीं है पूजा के लिए, भी ना दिया है ना घी है, कुछ भी नहीं है। वही जा रहे हैं लाने के लिए, और सब्जी भी लेना है और बाबू को भी लेके आएंगे। तो चलते हैं मार्केट। तो गाइस देखिए मेरी मम्मी बाजार से आ चुकी है। क्या क्या लाई हो मम्मी, गिनाओ। आलू, सेब, केला और ये फल लिए हैं, और ये बादाम है, और इतना सारा पूजा का सामान है सब। वो क्या है? घी है, खोलो खोलो है, खोलो, दिया है, देखो खोलो ना, पूरा निकालो। देखो ये मंदिर में जाएंगे, अभी देंगे।
और ये अभी दिया जाएगा जलाने, ये घर के लिए लिए और ये कल भोग लगेगा गुड़ लिए। इसमें कद्दू है, टमाटर तो थौवा हो गया होगा, टमाटर का इसमें थौवा हो गया। ये सेब, तो उसमें क्या और चना दाल है, गोदी है, देखो सब्जी में बस यही सब लिए। और उसमें भी सेब, इसमें भी सेब नहीं, इसमें सिर्फ केला, इसमें सेब। और देखो मिर्ची, टमाटर, ये सब लिए। दबा गया देखो नीचे में, देखो चटा गया, सब चटा गया। ओ ध्यान में हमको नहीं था। और कब चलेगी मंदिर? अब जा रहे जल्दी धुएंगे दिया और निकलेंगे घर में। पहले आरती शाम दिखा दी। अच्छा नहीं, जा रहे आरती करने, तो चलो। तो ये गाइस जब हम लोग मंदिर में पहुंच जाएंगे तब दिखाएंगे। अभी हम लोग मंदिर पहुंच गए हैं और प्रसाद लेकर अभी जाएंगे घर। देखिए आज पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं।